पैरट क्रो प्रीमियम किड्सवेयर ब्रांड को साल 2017 में लॉन्च किया था मीनाक्षी ओवरसीज ने, जो कि एक 20 साल पुरानी कपड़ा एक्सपोर्ट कंपनी है जिसके प्रोडक्ट्स वेस्टर्न कैजुअल कपड़े 2 साल से 16 साल के लड़के और लड़कियों के लिए हैं। प्रोडक्ट्स की विशेषताएं नए ट्रेंड के अनुसार रोजमर्रा के घर के स्टाइलिश कपड़े, 100% कंघी सूती धागों से बना हुआ कपड़ा, एजो फ्री कलर से रंगित मुलायम कपड़े, कोमल बिना किसी एलर्जिक त्वचा के अनुरूप कपड़े हैं, भव्य अंतरराष्ट्रीय बनावट और आरामदायक माप, प्लास्टिक मुक्त ओइकोटेक्स प्रमाणित स्याही से प्रिंटेड बच्चों के पसंद के प्रिंट्स। हमारे प्रोडक्ट्स की रिटेल मार्केट में सप्लाई कायम स्वरूपी और डीलर का जाल पूरे भारत में है और सबसे ज्यादा तमिलनाडु, केरला, आंध्रा, महाराष्ट्र, राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली के राज्यों में फैला हुआ है। हमारे प्रोडक्ट्स की खरीदारी तमिलनाडु के हर प्रसिद्ध पारंपरिक दुकानों से आसानी से की जा सकती है। हमारे प्रोडक्ट्स आपको ऑनलाइन से उपलब्ध मिल सकते हैं, जैसे कि हॉपस्कॉच, फर्स्ट क्राई, जबोंग, मिंत्रा, पेटीएम, होम शॉप 18, मीशो, लाइमरोड, अमेज़न, फ्लिपकार्ट और भी नए ऑनलाइन वेबसाइट जुड़ती रहती है। पैरट क्रो ब्रांड लॉन्च कराने की पीछे के सिद्धांत ये है कि अच्छे क्वालिटी के कपड़े सस्ते भाव में और पैसों की वसूली हो, जो कि भारत के हर क्लास के ग्राहक के लिए हो। कंपनी ने अपनी 20 साल का अनुभव और ज्ञान पूरा इसी सिद्धांत को पाने में लगाए हैं। द पैरट क्रो प्रीमियम किड्सवेयर क्लोथिंग।